टुडे वी विल डिस्कस अबाउट द नाइट्रिक एसिड। ठीक है, आज हम नाइट्रिक एसिड के बारे में डिस्कशन करेंगे, जिसमें इसकी प्रिपरेशन, प्रॉपर्टी एंड यूजेस के बारे में। तो प्रिपरेशन में जो है नाइट्रिक एसिड आपका, आप NaNO3 प्लस H2SO4 से भी बना लेते हैं। ठीक है, तो उनकी रिएक्शन से हीट करने पर NaHSO4 और HNO3 बनता है। कमर्शियल स्केल पे यू कैन प्रिपेयर एसिटिक एसिड बाय ओस्ट्रॉल प्रोसेस। तो इसमें क्या करते हैं, आप अमोनिया लेते हैं, अमोनिया का ऑक्सीडेशन करते हैं प्लैटिनम रोडियम गैस के प्रेजेंस में, जिससे NO बनता है प्लस 6H2। 500 केल्विन टेम्परेचर होता है, 9 बार प्रेशर होता है। ठीक है, उसके बाद जो है आप इसका नाइट्रोजन, आपका जो NO2 गैस है दैट विल कंबाइन विद ऑक्सीजन टू फॉर्म NO गैस। ठीक है, ये आपका बनाता है NO। ठीक, और NO2 जो है फिर आगे वाटर से रिएक्ट करके HNO3 प्लस NO बना देता है। तो ये मतलब देखने में बड़ी आसान सी लगती है रिएक्शन, लेकिन इसको कराना इतना आसान नहीं है। पूरा एक इसका प्रोसेस होता है और मेथड कमर्शियली अवेलेबल है, जिसको अभी आप नेक्स्ट एनिमेशन में देखेंगे। ठीक, Ostwald's process. Here we have four chambers, namely catalyst chamber, cooling tower, oxidizing chamber and absorption tower. A mixture of pure dry ammonia gas and dry dust-free air in the ratio of 1:10 is fed into the catalyst chamber. In the presence of the platinum gauze at 700 degrees Celsius to 800 degrees Celsius, the ammonia is oxidized to nitric oxide. This is an exothermic reaction. This nitric oxide gas is allowed to pass through the cooling tower and the gas is cooled to 50 degrees Celsius. The cooled nitric oxide is now allowed to pass into the oxidizing chamber. This chamber has an inlet for fresh oxygen. Here, nitric oxide combines with oxygen to forming nitrogen dioxide. Two molecules of NO plus one molecule of O2 gives two molecules of NO2, that is, nitrogen dioxide. This nitrogen dioxide and non-reacted oxygen then flows into the absorption tower, which is a stainless steel tower packed with acid-resistant quartz. Here, water is sprinkled from the top, so it slowly trickles to the layer of quartz. The water dissolves with nitrogen dioxide and non-reacted oxygen to give dilute nitric acid. Four molecules of NO2 and two molecules of H2O and one molecule of O2 gives four molecules of HNO3. Dilute nitric acid can be synthesized from ammonia via the Ostwald's process. A mixture of ammonia and air is passed through a catalyst chamber where ammonia is oxidized to nitric oxide. This nitric oxide is passed to the cooling chamber where it gets cooled and then enters the oxidization chamber, which is connected to an oxygen inlet.
Here, nitric oxide combines with oxygen, forming nitrogen dioxide. This nitrogen dioxide is allowed to pass through the absorption tower, where the nitrogen dioxide is dissolved by water, forming dilute nitric acid. तो HNO3 की फिजिकल प्रॉपर्टीज, इसमें जो HNO3 है दैट इज ए प्योर कलरलेस लिक्विड, ठीक है, विद पंजेंट ऑर्डर होती है. इसका फ्रीजिंग पॉइंट 231.4 होता है एंड बॉइलिंग पॉइंट 355.6 केल्विन होता है. और ये येलो होता है क्योंकि इसमें कुछ ना कुछ NO2 डिसॉल्व रहती है. नाइट्रिक एसिड को जो है केमिकल प्रॉपर्टीज में यदि हम हीट करते हैं तो ये ऑन हीटिंग आपका NO2 और O2 गैस और H2 देता है. और नाइट्रिक एसिड को हम लोग स्टोर करते हैं ब्राउन कलर बॉटल में टू प्रिवेंट फोटोकेमिकल डिकम्पोजिशन ऑफ HNO3. तो लाइट की प्रेजेंस में NO2 और हाफ O2 और H2O गैस दे देता है. तो अब इसकी हम एसिडिक प्रॉपर्टीज का डिस्कशन करेंगे. सो HNO3 जो है आपका बिहेव्स एज ए स्ट्रॉन्ग मोनोबायोसिटिक एसिड काम करता है. सो आपका हाइड्रोनियम आयन देता है वाटर में, या आपका ऑक्साइड बेसिक कार्बोनेट बाइकार्बोनेट या हाइड्रोक्साइड के साथ उनके सॉल्ट्स बनाता है रिएक्ट करके, ठीक है. तो इससे प्रूव होता है कि ये एसिड है. इसके अलावा ये आपका ऑक्सीडाइजिंग करेक्टर भी शो करता है जिसको हम आगे डिस्कस. वेलकम बैक, दिस इज अ क्विक वीडियो टुडे ऑन नाइट्रोजन डाइऑक्साइड. फॉर दिस एक्सपेरिमेंट यू विल नीड कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड एंड अ लिटिल बिट ऑफ कॉपर मेटल. In the test tube is nitric acid, and the round bottom flask will be used to collect the nitrogen dioxide gas. Okay, so just add the copper metal and attach the tube. As you can see, the brown nitrogen dioxide gas is produced, and because it's heavier than air, it settles in the bottom of the round bottom flask. Also, the blue copper solution could be seen. Okay, what's happening is this to the copper metal. Let's add a bit more nitric acid. Okay, here we have a nice full flask of nitrogen dioxide gas. This is going to be put in the freezer for about an hour. After this hour, the gas, just wiping the condensation off, is noticeably lighter. This is because nitrogen dioxide exists in equilibrium with its sort of sister molecule N2O4, which is clear. As the gas mixture heats up, the N2O4 decomposes into the brown nitrogen dioxide. As you can see, the color steadily darkens. Thanks for watching. See you again. So HNO3 nitric acid acts as a strong oxidizing agent as it decomposes to give nascent oxygen easily. ठीक है, nascent oxygen ये दो तरीके से देता है आपका, NO2 भी बनाता है और HNO3 बनाता है. तो concentrated जो आपका HNO3 होता है दैट विल गिव यू NO2 और डायल्यूट NO देता है. और मोस्ट ऑफ द मैटर इसमें डिजॉल्व हो जाती है एक्सेप्ट गोल्ड एंड प्लैटिनम, दे विल नॉट रिएक्ट विद HNO3. और मैटर्स लाइक FeAl, CuNi, ये HNO3 में डिजॉल्व नहीं होती है बिकॉज द फॉर्मेशन ऑफ द लेयर ऑफ ऑक्साइड बन जाती है मेटल की सरफेस पर. तो प्रिंसिपल प्रोडक्ट विद HNO3 इज NO.
कॉपर की जो रिएक्शन कंसंट्रेट HNO3 की कॉपर के साथ, Ag के साथ, Hg या Zn के साथ, ये आपका मेटल नाइट्रेट बनाता है और नाइट्रेट जो होता है वो NO2 में रिड्यूस हो जाता है। तो कॉपर जो है क्यूप्रिक आयन में चेंज हुआ, नाइट्रेट जो है NO2 में चेंज हुआ, और उसकी ऑक्सीजन को बैलेंस करने के लिए हमें वाटर और HN दोनों तरफ लेफ्ट और राइट साइड ऐड करने पड़ेंगे, और उनकी फिर हमने नेट इक्वेशन दोनों इक्वेशन को जोड़कर बनाई। उसके बाद नाइट्रेट कॉपर नाइट्रेट में जा रहा था तो उसकी दो HNO3 और हमने ऐड करे, जो जस्ट एक बैलेंसिंग तरीका है। तो ये आपकी नेट रिएक्शन होती है, और इसी तरीके से आप Ag की, Hg की, Pb की और Zn की कंसंट्रेटेड HNO3 के साथ रिएक्शन बनाइएगा, बिल्कुल सेम टू सेम इन्हीं टर्म्स पे बनेगी। बस वैलेंसी की वजह से जो कुछ भी आपको चेंज करना पड़ेगा वो करना पड़ेगा, ठीक है। तो आप इसको ध्यान में रखते हुए इनकी रिएक्शन बनाइए। आयरन, एल्यूमिनियम, आपका कॉपर और निकेल एंड क्रोमियम जो होते हैं, इनसे कोई रिएक्शन नहीं होती है कंसंट्रेटेड HNO3 की। उसका रीजन ये है कि ये बिल्कुल पैसिविटी शो करते हैं, क्योंकि थिन लेयर एक इन पर ऑक्साइड्स की बन जाती है जो कंसंट्रेटेड HNO3 के फर्दर एक्शन को रोक देती है। और विद डाइल्यूट HNO3 कॉपर, Ag, Hg, Pb आपके मेटल नाइट्रेट बनाते हैं, और नाइट्रेट जो होता है फर्दर रिड्यूस NO में हो जाता है, ठीक है। तो कॉपर ने दो इलेक्ट्रॉन देके ऑक्सीडाइज हुआ, नाइट्रेट 3 इलेक्ट्रॉन जो है आपका लेकर आपका रिड्यूस होगा, ठीक है ना। इसको आप इस साइड ऐड करिए, प्लस 3 इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। और उसकी नेट इक्वेशन फिर नाइट्रेट में आपने वाटर बैलेंस करने के लिए वाटर ऐड कर दिए, और वाटर बैलेंस करने के बाद जो है आपने दोनों इक्वेशन को जोड़ दिए, इलेक्ट्रॉन बैलेंस कर दिए, और उसके बाद चार्ज बैलेंस करने के बाद जो है आपने इसमें न्यूट्रल बनाने के लिए 6 नाइट्रेट मॉलिक्यूल दोनों साइड से ऐड करे, तो आपकी लास्ट इक्वेशन आती है। तो इसी तरीके से आप Ag, Pb और Hg की इक्वेशन में आपके Fe, Zn और Sn जो होते हैं रिएक्ट करके डाइल्यूट H2SO4 के साथ HNO3 के साथ रिएक्ट करके मेटल नाइट्रेट बनाते हैं, और HNO3 NO2 में रिड्यूस हो जाता है। तो इसमें फर्स्ट रिएक्शन में जिंक जो है जिंक आयन में ऑक्सीडाइज हो रहा है, और नाइट्रेट आयन N2O में रिड्यूस हो रहा है। तो दोनों में आपने इलेक्ट्रॉन बैलेंस कर लिए, उसके बाद ऑक्सीजन और हाइड्रोजन आयन बैलेंस कर लिए, ठीक है। तो जिंक आयन में 4 की मल्टीप्लाई करनी पड़ी इलेक्ट्रॉन बैलेंस करने के लिए, और उसके बाद जो है आपने नेट जो इक्वेशन आई, आयनिक इक्वेशन, उसमें 8 HNO3, ठीक है 8 नाइट्रेट आयन और ऐड करे, तो आपका ये 4Zn प्लस 10 HNO3, 4ZnO3, ठीक है, जिंक नाइट्रेट प्लस N2O प्लस 5H2O आ गया। तो इसी तरीके से आप Fe और Sn की भी रिएक्शन, तो HNO3 विद डायल्यूट, वेरी डायल्यूट HNO3 के साथ Mg और Mn जो है आपके हाइड्रोजन लिबरेट करते हैं, ठीक है। ये आप इक्वेशंस में देख रहे हो, वेरी डायल्यूट HNO3 Fe, Zn और Sn जो है मेटल नाइट्रेट और अमोनियम नाइट्रेट बनाते हैं, उनकी रिएक्शन गिवन है। इसकी आयनिक इक्वेशन आपको नीचे गिवन है, ठीक है, और उसमें फिर आप 9 HNO3 और ऐड कर लीजिए, ठीक है ना, ठीक है। तो 9 HNO3 ऐड करेंगे तो जो सबसे ऊपर 4Zn प्लस 10 HNO3 वाली इक्वेशन है वो आपकी आ जाएगी। इन इक्वेशंस को समझने के लिए आपको बैलेंसिंग ऑफ द इक्वेशन बिल्कुल अच्छे तरीके से आनी जरूरी है, तो उसके लिए आप यदि नहीं आती है तो बैलेंसिंग ऑफ इक्वेशन का लेक्चर देख लीजिएगा। सो नोबल मेटल्स जो हैं आपकी लाइक प्लैटिनम, इरिडियम, रोडियम, ये आपकी HNO3 से रिएक्ट नहीं करती हैं, बट यू कैन डिसॉल्व दीज मेटल्स इन एक्वारिजिया, और ये उनके क्लोरो कॉम्प्लेक्स बना देती हैं। जैसे गोल्ड का आपने बनाया एक्वारिजिया के साथ क्लोरो ऑरिक एसिड, उसके साथ जो केन शुगर है वो ऑक्सीडाइज हो जाती है ऑक्सैलिक एसिड में, HNO3 के साथ रिएक्ट करते हैं। डाइल्यूट जो नाइट्रिक एसिड है ये प्रोटीन से रिएक्ट करके जेंथो प्रोटीन बनाता है, येलो नाइट्रिक कंपाउंड, और ये स्किन को स्टेन कर देता है स्किन पे पड़ जाए तो, और वूल को येलो कर देता है उस पर पड़ जाए तो, और दिस प्रॉपर्टी इज यूज फॉर द टेस्ट ऑफ ऑल। नाइट्रिक एसिड जो है आपका रिएक्ट नहीं करता नॉन मेटल से, बट कंसंट्रेटेड HNO3 आपका ऑक्सीडाइज होता है नॉन मेटल से, सच एज कार्बन, सल्फर एंड आयोडीन और मेटलॉइड के साथ आप, और जैसे आर्सेनिक, एंटीमनी के साथ उनके कॉरस्पॉन्डिंग ऑक्सैलिक ऑक्सी एसिड बनाता है, और नाइट्रिक एसिड NO2 में बना देता है। तो कार्बन CO2 में कन्वर्ट हो जाता है सल्फर H2SO4 में, I2 आयोडिक एसिड में, फॉस्फोरस H3PO4 में, आर्सेनिक H3ASO4 में, और SbH3ASbO4 में, एंटीमनिक एसिड में। तो इनकी आपको HNO3 के साथ रिएक्शन बनानी है, जिसमें HNO3 का NO2 प्रोडक्ट बनाना है, ठीक है, जैसे पहले इक्वेशन बनाई थी, और इनको ऑक्सीडाइज करना है और इक्वेशंस को बैलेंस करना है, ठीक है, ठीक है। तो आप बैलेंस करेंगे तो आपके सब आंसर्स आ जाएंगे इन इक्वेशंस को बैलेंस करने के बाद, इनकी क्या इक्वेशन होंगी बनेंगी, ठीक है।
आपके जो ये दिस इज ऑल अबाउट जी नाइट्रिक एसिड और इसका जो यूजेज है दैट वी यूज इन प्योरिफिकेशन ऑफ गोल्ड एंड सिल्वर मैन्युफैक्चरिंग ऑफ टीएनटी ट्राइनाइट्रोट्रोलविन नाइट्रोग्लिसरीन और ऑर्गेनिक कंपाउंड्स और नाइट्रो कंपाउंड्स को बनाने में यूज होता है इन द पिकलिंग ऑफ स्टेनलेस स्टील इन द इचिंग ऑफ मेटल्स एंड एज ऑक्सीडाइजर इन रॉकेट फ्यूल इन द मैन्युफैक्चर ऑफ अमोनियम नाइट्रेट फॉर फर्टिलाइजर्स एंड अदर नाइट्रेट्स इन एक्सप्लोजिव एंड पॉली टेक्निक्स इन सब में जो है हम इनका HNO3 का यूज करते हैं तो दिस इज ऑल अबाउट द HNO3 तो इतना आप पढ़ लीजिए और इससे आप IIT JEE के सारे क्वेश्चन बना लेंगे इतने कंटेंट से